गाइस वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कैसे एक ओल्ड बुलेट है ये। पहली बात, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं ये एयर फिल्टर क्लीन 350 सीसी का है ओल्ड बुलेट, ठीक है। आज इसमें हम लोग बताने वाले हैं कि कैसे बुलेट की जो भी वॉइस है कैसे बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं बिना एक भी इन्वेस्टमेंट किए हुए, बिना साइलेंसर में कोई चेंजेस लाए हुए, ठीक है। ये हमारे कुछ टीममेट्स हैं, ठीक है, उसके द्वारा हम लोग बताएंगे। आप लोग पहले पूरा देख सकते हैं कैसे बुलेट है, पूरा ओल्ड मतलब उसको मॉडिफाई भी किया गया है, ठीक है। आप देखते हैं ये हमारे टीममेट्स जा रहे हैं, आपको हर चीज़ दिखाएंगे चालू करके। ये देखिए, बिना एक भी रुपए इन्वेस्टमेंट किए हुए आपको दिखाया जाएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिएगा प्लीज़। देख सकते हैं आप लोग कि इस समय जो एकदम धक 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 तर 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 जैसे आवाज़ आ रही है इस पर, ठीक है, जैसे आवाज़ आ रही है। अभी हम लोग कुछ इस आवाज़ में चेंजेस लाएंगे, इस आवाज़ में चेंजेस ला रहे हैं। इस आवाज़ में अभी चेंजेस आ रहा है, देखिए अभी। अब देखिए इसको हम लोग इस जो पीछे का जो है रुकने वाला उसको हम लोग हटा दे रहे हैं। हटा कर देखिए, आप देखिए कुछ आवाज़ में धीरापन आ चुका है, डाउन हो चुका है इसका वॉइस, पूरा एकदम तेज़ नहीं हो रहा है। आप लोग खुद देखा, ठीक है ना। अब फिर से आपको दिखा दे रहे हैं, आपको फिर से चेंजेज हो जाएंगे दोनों आवाज़ में, ठीक है। अब देखिए मल्टी में चालू कर रहे हैं, देखिए ये इस समय ओल्ड बुलेट है, थोड़ा सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस। देखिए आप लोग देखिए इस समय इसका वॉइस जो है, तो इसका वॉइस जो है इतना तेज़ आ रहा है, इतना तेज़, ठीक है। इस समय अभी इसको जैसे ही हटाएंगे वैसे इसका आवाज़ स्लो डाउन हो जाएगा, ठीक है। देखिए आप लोग देखिए एकदम स्लो डाउन हो चुका है इसका आवाज़ बिना कोई तेज़ के। अभी हम लोग छोड़ेंगे तो देखिए लग रहा है कि जैसे बम फोड़ा जा रहा है, ठीक है। पूरा ओल्ड बुलेट है, इसका हॉर्न बहुत तेज़ है क्योंकि ओल्ड इज़ गोल्ड, सबको मालूम है। ओके गाइस, थैंक यू थैंक यू थैंक यू। हम लोगों ने देखा कि कैसे इस पट्टे को हटाने पर वॉइस की चेंजेज आ रही थी। आप लोग देख सकते हैं ये कितना एकदम जैसे कि 2-3 किलो का है ये पूरा। देखिए नट बोल्ट पूरा कसा गया है, इसी की वजह से जो भी वॉइस था वो पूरा चेंजिंग इसी की वजह से बहुत इम्पोर्टेंट रोल ये प्ले कर रहा है इस वॉइस में, ठीक है। आप लोग देख सकते पूरा इस जो भी वॉइस का चेंजिंग आ रहा था इसकी ही वजह से हो रहा था, बिना एक भी रुपये इन्वेस्टमेंट किए, बिना साइलेंसर को चेंज किए, ठीक है। आप लोग करना चाहें तो अपने में एक भारी भरकम लगा सकते हैं ऐसा, ठीक है ना, बिना इन्वेस्टमेंट किए हुए। आपको पूरा ये नट बोल्ट देख सकते हैं, आपको रॉयल एनफील्ड का है हर एक चीज़, ठीक है।